हेलो गाइस, होप आपकी SCIGC एग्ज़ाम की प्रिपरेशन काफ़ी सही चल रही होगी। आज संडे को काफ़ी यूट्यूब चैनल ने सजेस्ट किया था कि आज रिज़ल्ट आउट होगा, बट अभी तक नहीं हुआ है। होप ये जल्दी से जल्दी करें। बाकी इस वीडियो में मैं आपको कुछ फ्री रिसोर्सेज शेयर करने वाला हूँ जो मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ टाइपिंग के लिए, और मैं आपको इंटरफेरेंस भी दिखाऊंगा ताकि होप रिज़ल्ट जल्दी आए। पहली वेबसाइट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो फ्री टाइपिंग क्लासेस करके है। उसका इंटरफेरेंस काफ़ी सही लगा मुझे, और इसमें कई सारे टॉपिक्स भी हैं। हाईलाइटिंग वर्ड्स, मतलब बहुत सारे चीज़ें भी हैं। मैं हाईलाइटिंग वर्ड बंद करता हूँ, बट बैकस्पेस इनेबल कर रखा क्योंकि अभी आदत नहीं पड़ी है। और इसमें टेस्ट अराउंड 50 पैराग्राफ्स आपको मिल जाएंगे डिफरेंट टाइप के। बाकी जो दूसरी वेबसाइट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो टेस्ट मेंटोर की है। टेस्ट मेंटोर एक पेड वेबसाइट तो है, बट इसमें आपको, अगर आप सर्च करेंगे इसमें कोर्सेज में, आपको कई सारे फ्री कोर्सेज भी मिल जाएंगे जिसमें आपको बाई करने की ज़रूरत नहीं है। कई इसमें बाई ज़ीरो में हो रहे हैं, तो आप उन्हें लीजिएगा फ्री में। और इंटरफेरेंस सेम है, चाहे आप पेड लो या अनपेड लो, फ्री वाले लो, सब सेम है। और इसमें आप अपनी चीज़ें भी चूज़ कर सकते हो, सारी चीज़ें आप लगा सकते हो। नेक्स्ट जो है वो मैं फ्री टाइपिंग क्लासेस का यूज़ करता हूँ। इसमें मैं SSC CGL के जितने भी आज तक के टेस्ट हैं वो सारे करता हूँ। इसमें अराउंड 15 to 20 होंगे, तो मैं वही सब चीज़ें ट्राई कर रहा हूँ। बाकी डिस्क्रिप्टिव के लिए मैं आज शाम से शुरू करूँगा। बाकी होप आपको वीडियो पसंद आई। बाकी अगर किसी को सीखना है स्टार्टिंग से तो वो एड क्लब करके वेबसाइट है। मैंने यहाँ से अपने 10 फिंगर में मास्टर किया था, तो कोई भी साइन अप करके यहाँ से कर सकता है। बाकी गाइस, होप कि रिजल्ट जल्द से जल्दी आ जाए। एंड डिस्क्रिप्टिव के लिए भी मैं वीडियो डालूंगा कि मैं कहाँ से कर रहा हूँ, और मैं आज से शुरू करूँगा उसको। होप रिजल्ट जल्दी से जल्दी आउट हो, और इस जर्नी में हम सब साथ, आप साथ रह सकते हैं और प्रोग्रेस देख सकते हैं। थैंक यू।